हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आपके सामने है रॉयल एनफील्ड की थंडरबर्ड X350। तो इसके लिए ये लॉक सेट लेकर आए हैं और ये इसमें इंस्टॉल करेंगे। तो ये आपको पूरा का पूरा इंस्टॉल करके आपको बताते हैं। ये बिल्कुल जेन्युइन है आरी का। ये देख सकते हैं, ये पड़ा है हमें 1000 का, 1041 रुपये इसकी कीमत है। चलो इसको इंस्टॉल करके बताते हैं, बने रहे वीडियो में। देख सकते हैं आप, कुछ इस तरह इसका इंटरफेस है। ये खुल चुका है मीटर वीटर। अब लॉक को खोलेंगे और गाइस मैं चाबी ऑन करके बता देता हूँ। तो आप देख सकते हैं फाइनली ये कंप्लीट हो चुका है। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम थी, इसका जो मीटर, ये हेडलाइट जो ऑन रहती थी इसकी स्क्रीन डिजिटल लाइट, इसका वायर का इशू था, वो मैंने सेट कर दिया। अब रह गया टैंक। सो गाइस फाइनली हमने टैंक खोल के इसके अंदर से ये चीज़ थी जो टूट के खट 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 की आवाज़ कर रही थी, इसे निकाल लिया। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़। सब्सक्राइब माई चैनल गाइज।